हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। तो चलिए आज का इस वीडियो में कुछ नया सीखते हैं। तो फ्रेंड, इन दिस वीडियो आई विल टेल यू अबाउट द हाउ टू कंट्रोल सैमसंग डिजिटल इन्वर्टर वॉशिंग मशीन। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैं आपको स्टेप बताऊंगा, चलाने का तरीका बताऊंगा और कैफियस भी बताऊंगा कि कैसे आप उससे बच सकते हैं और क्या आप यूज़ कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, अगर हम इसमें पहला चीज़ देखा जाए तो यह हमारा हो गया वॉशिंग मशीन। यह है हमारा चेंजर, जिससे हम लोग चेंज करते हैं। इसका टेम्परेचर भी चेंज कर सकते हैं, इससे हम लोग इसका क्वालिटी भी चेंज कर सकते हैं। जैसे बेबी केयर हो गया, स्पोर्ट्स वेयर हो गया, क्विक 15 हो गया। और फ्रेंड, तीसरा चीज़, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि मैं अभी स्टार्ट किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 आवर्स एंड 30 मिनट लिख रहा है। तो फ्रेंड, ये 2 आवर्स 30 मिनट क्या है, हमारा टाइम ड्यूरेशन है जिसमें हमारा क्लॉथ वॉश होगा। तो पहला हमारा ये जो है, यह हमारा पावर बटन है, यह हमारा टाइमर है। इससे हम लोग पॉज कर सकते हैं, रिज्यूम कर सकते हैं। यह हमारा स्पिन का ऑप्शन है, जिससे मान लीजिए आप कपड़े को धो दिए, अगर बारिश का दिन है, आपको कहीं जाना है, तो आप क्या कीजिएगा, तो जैसे ही आप स्पिन को क्लिक कीजिएगा, आपका कपड़ा तुरंत सूख जाएगा और उसके बाद आप एक प्रेस करने पे आपका कपड़ा एकदम फुली ड्राई हो जाएगा। अब चलिए इस पे आते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि आप ये देख सकते हैं, मैं जैसे कर रहा हूँ, जैसे जैसे चेंजर घुमा रहा हूँ, इसका क्वालिटी चेंज हो रहा है, जैसे ये देख सकते हैं आप। तो आइए दिखाते हैं इसमें क्या है। इसमें हमारा पहला है बेबी केयर, जिसमें हम लोग बच्चों का कपड़ा धो सकते हैं। दूसरा स्पोर्ट्स वेयर, हम लोग अगर रोज़ खेलते कूदते हैं, जैसे आप एक फुटबॉलर हैं, आप एक क्रिकेटर हैं, तो आपको कपड़ा ज़्यादा गंदा होंगे ना, तो इसके लिए स्पोर्ट्स वेयर। क्विक 15 में आप 15 मिनट पे कोई भी कपड़ा धो सकते हैं। स्पिन मतलब आप कपड़ा को तुरंत सुखा सकते हैं। रिंस प्लस स्पिन में आप कपड़ा को धो के भी सुखा सकते हैं। अब कॉटन, सिंथेटिक, डेनिम, डेली वॉश और वॉल, ये तो आप देख लिए। अब जैसे कि मैं इधर से, मुझे मान लीजिए डेनिम पे धोना है, तो मैं डेनिम पे यह क्लिक किया। जैसे डेनिम पे क्लिक किया, आप समय देख सकते हैं 1 आवर्स 17 मिनट। अब आप चाहते हैं कि नहीं मैं कुछ ड्यूरेशन बढ़ा दूँ और टेम्परेचर, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम 30 डिग्री है और मैक्सिमम 800 डिग्री। चलिए टेम्परेचर चेंज करते हैं। जैसे कि आपने देखा, मैं 60 डिग्री कर दिया और यहाँ 800। अब स्टार्ट करना है, तो यहाँ से मैं स्टार्ट कर दूँगा। अब मान लीजिए फ्रेंड मुझे रोकना है, तो रोकने के लिए क्या, सिर्फ इसी को क्लिक करूँगा एक बार और, उसके बाद ये रुक जाएगा। और दूसरा चीज़ ये दिखा दूँ, ये जो हमारा दिखा रहा है ये लॉक का स्क्रीन, ये हमको ये शो कर रहा है कि यह हमारा बंद है। और फिर मैं इसका वार्निंग बता दूँ, तो वार्निंग में जैसे कि आप देख सकते, जैसे भी कोई भी आप वॉशिंग मशीन खरीदेंगे तो उसको ऊपर में या किनारे में यह लिखा होगा, जैसे देयर इज़ अ डेंजरस ऑफ बर्न्स, मतलब जलने का खतरा है। दूसरा इसमें आप देख सकते हैं देयर इज़ अ डेंजरस ऑफ एन एक्सप्लोजन ऑन फायर। दूसरा देखिए चाइल्ड लॉक, दिस इज़ अ फंक्शन दैट प्रिवेंट चिल्ड्रन फ्रॉम ऑपरेटिंग द वॉशिंग मशीन। जैसे कि पहले का वॉशिंग मशीन होता था कि ऊपर से खोलना पड़ा, इसमें बहुत सारा रिस्क होता था। अब क्या है कि एक बार डायरेक्टली लॉक हो सकता है, इसके बाद ये आप खोल नहीं सकते। चौथा, देयर इज़ अ डेंजर ऑफ इंजरी, इसमें हमें खतरा है। डो नॉट वॉश वाटर प्रूफ क्लॉथिंग, जैसे कि आप ये देख लिए। अब कुछ ऐसा स्टेप मैं बताने जा रहा हूँ, जैसे आपको कोई प्रॉब्लम हो गया वॉशिंग मशीन में, जैसे आप मान लीजिए, अब कुछ ऐसा स्टेप बताने जा रहा हूँ, जैसे आपको मान लीजिए कि आप वॉशिंग मशीन चला रहे हैं और आपको कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप कैसे जानिएगा। तो जैसे कोई भी वॉशिंग मशीन आप खरीदेंगे तो उसमें ऊपर में यह लिखा रहेगा। जैसे देखिए, अगर आपके डिस्प्ले पे डी लिखता है तो इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब हमें यह शो करता है कि डोर नॉट क्लोज प्रॉपर्ली। अगर 4 है इसका मतलब वाटर सप्लाई नॉट सफिशिएंट। अगर 5 है इसका मतलब आउटलेट ब्लॉक, नो वाटर ड्रेन। ये सब आप समझ। और अब मैं आपको ये बता दूं फ्रेंड कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें। मैं जानता हूँ आप लोग को यह जरूर सोच रहे होंगे कि बंदा को उतने अच्छे से वीडियो बनाने नहीं आ रहा, पर फ्रेंड यह हमारा पहला वीडियो, और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि 2-3 वीडियो के बाद मैं बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दूंगा। थैंक यू।